الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، طب القسم الثالث في الحروف، الحمد لله آخري قسم من پہنچ گئے. یہ کتاب تین قسموں میں بٹی ہوئی تھی، پہلی قسم اسماء، دوسری افعال اور تیسری حروف. تو آخری میں ہم لائیں گے سارے حروف کے بارے میں، حرف کتنے قسم کے حروف ہیں، حروف جار، حروف حرف توكيد، استاذ حروف مشبه باسم الفاعل، يا حروف مشبه بالفعل، يا حروف توكيد ببلدك. وقد مضى تعريفه وأقسامه 17 حروف، اور اس کی تعریف گزر چکی ہے. تیسری قسم حروف کے بیان میں ہے، اور اس کا یعنی حرف کی تعریف گزر چکی ہے، اور اس کے 17 قسمیں ہیں. 17 حروف جر، حروف مشبہ بالفعل، حروف عطف، وحروف تنبیہ، حروف تنبیہ، حروف نداء، وحروف ایجاب، حروف زیادہ، حروف مصدر، حروف تحدید، حروف توقع، حرف الاستفهام، تفسیر کے دو حروف، وحروف الشرط، حروف مصدر، حروف تحدید، حروف توقع استفهام کے دو حرف، حروف الشرط، وحروف ردع، والتاء تانیث ساکنة، حروف ردع تانیث ساکنة، تنوین و تاکید کے دو نون و نون تاکید. تو انشاءاللہ 17 کے بعد تھوڑا اس میں حروف عطف کے بعد حروف تنبیہ، حروف نداء وغیرہ اس میں چھوٹ گیا ہے، عربی یہ ترجمے میں لائے ہیں 17. تو پہلے حروف جارہ سے شروع کرتے ہیں، حروف جارہ کا بیان. فصل حروف الجر وحروف وضعت، حروف جر وہ حروف ہیں جو وضع کیے گئے ہیں، لافضاء الفعل، فعل یا شبہ فعل یا معنی فعل، وشبہ او معنی الفعل، الى ما تلیہ، یا معنی فعل کو اس تک پہنچانے کے لیے، تو جو ان کے ساتھ ملا ہوا ہو. نحو مررت بزید، تو جس کو ملا گیا ہے اس کے معنی تک پہنچانے کے لیے، یعنی وہ کشتی کا کام کرتا ہے. مررت بزید، بزید، وانا مار بزید، جو ان سے ملا ہو، جیسے مررت بزید وانا مار بزید، میں گزر رہا ہوں زید کے ساتھ، میں گزرا تھا. وہذا فی الدار، اور یہ گھر میں ہے، ابو کا، فی الدار ابو کا، هذا في الدار أبوك، أي أشير إليه، يعني اس کی طرف اشارہ کیا ہے. أشير فيها، وهي 19، اشارہ کیا جا رہا ہے کہ اس میں ہے، کہ وہ گھر میں ہے، في الدار، اور وہ کتنے ہیں، 19 ہے. اس میں 19 حروف ہیں، حرف جر میں 19 ہے، 17 بھی بولتے کچھ لوگ 19، یہ 19 حروف ہے. پہلا حرف جر من ہے، من وہی ابتداء الغایہ، من ہے، یہ ابتداء غایت کے لیے آتا ہے، یعنی شروعات کے لیے، کوئی چیز شروع ہو رہی ہے، من ابتداء غایت کے لیے. وعلامتہ ان یصح فی مقابلۃ الانتہاء، اور اس کی علامت کیا ہے، اس کو کیسے پہچانیں گے کہ من ابتداء کے لیے آیا ہے، تو اس کی عکس لے کے آئیں گے نا. اس کی علامت یہ ہے کہ اس کے مقابلے میں انتہا کو ذکر کرنا صحیح ہو، یعنی الا بھی استعمال کر سکتے ہیں. كما تقول سرت من البصرة إلى الكوفة، بصرة سے کوفہ کو گیا، من البصرة إلى الكوفة، اور یہ وضاحت کے لیے بھی آتی ہے، اور من تبیین کے لیے بھی آتی ہے، وللتبیین، من بیانیہ. علامۃ ان یصح وضع لفظ الذی مکانہ کقولہ تعالی فاجتنبوا الرجس من الاوثان، اور یہ وضاحت کے لیے بھی آتی ہے، اس کی علامت یہ ہے کہ اس کی جگہ لفظ الذی کا رکھنا صحیح ہوگا، الذی کا رکھنا صحیح ہو، جیسے فاجتنب الرجس من الاوثان، یعنی الذی هو الاوثان، یعنی برائی سے بچو. کون سی برائی؟ وثن کی، مورتیوں کی، اوثان سے بچو. اور کبھی تبعید کے لیے آتے ہیں. تو دو قسم کے من دیکھ لیے ہم، ایک ہے من ابتدائیہ، اور یہ من تبیین کے لیے آ رہی ہے، یعنی من بیانیہ،
और अल्लज़ी की जगह और एक है तबईद के लिए, वली तबईद व अलामत अन यसिह लफ्ज़ बाद मकानहु नहु अखذت من الدراهم وزائدة وعلامته أن لا يختل المعنى باسقا طه نحو ما جاءني من أحد باسقا طه. तो एक और एक है मिन तबीई, तभी यानी थोड़ा, तो उसकी जगह पे बाज रखना सही होता है, जैसे अखद तो मिन दराहिम यानी अखद तो बाद दराहिम, और कभी जायद होती है जब, और तब के इसके अलामत ये होती है कि इसको गिराने से माना खराब ना हो, अलामत जैसे नहुमा जानी मिन अहदिन, और ये मिन ज़्यादा, मिन ज़ायदा कहाँ कहाँ आता है, ये सिर्फ नफ़ी या सवाल के लिए आता है, माँ जानी मिन अहदिन यानी कोई नहीं आया, और इसको गिराना सही हो, और मिन के कलाम मूजब में ज़ायद नहीं होता, वला तसादु मिन फिल कलाम अल मूजबी खला फिल कूफियीन वम्मा क़ौलु क़द काना मिन मतन शिबहु फमुतअव्वल, बखलाफ कूफियों के और इनके जो ख्वाल है खद काना मिन मतरिन और इस जैसे दीगर अख्वाल, तो इनमें तावील की गई है, तो मिन जायदा जो है उसमें नहीं आता, मुस्बत में नहीं आता। तशरीह, तो चार तरह के मिन बताएं, मिन बयानिया, मिन तबईदिया, मिन इब्तदाइया, और यानी इब्तदा का माना देता है, और मिन जायदा। मुसन्निफ कलिमा अकसाम सलाता में से दो यानी इस्म फ़ैल, इस्म व फ़ैल का जिक्र कर चुके हैं, और अब तीसरी कस्म यानी हर्फ की बहस का आगाज कर रहे हैं, इसकी तारीफ मुकदमा में गुजर चुकी है, अब यहाँ इसके अकसाम का बिलतरतीब और बिल मुनफसिल जिक्र करेंगे, बिलतफसील जिक्र कर, बिलतरतीब व बिलतफसील जिक्र करेंगे। इनमें से पहले कस्म हर्फ जारा की है, ये इस्म पर दाखिल होकर इसे जर देती है, इसलिए कि इनका नाम हुरुफ जावा रखा गया है, वज़्ज़ तस्मिया वुदिअत, हुरुफ जावा फ़ैल, शुबू फ़ैल या माना फ़ैल को अपने साथ मिले हुए इस्म के साथ पहुंचाने के लिए वदा किया गया है, यानी माने को इस्म या फ़ैल को जोड़ने का काम करती है हरफ जर। फ़ैल की मिसाल मररतु बिज़ैदिन, शुबू फ़ैल की मिसाल अना मारुन बिज़ैद यानी इस्मुल फ़ाइल, इस्मुल फ़ाइल, माना फ़ैल की मिसाल हाज़ा फ़िद्दारि अबू का, हादा फिद्दारी अबू का यानी मौजूद उन फिद्दारी अबू का। इस्म के मुतअद्दिद सूरतें हैं, इस मिन के इसके मुतअद्दिद सूरतें हैं, ये इब्तिदाए गायत के लिए आता है यानी मुसाफत और फासले की इब्तिदाए, इब्तिदा बतलाने के लिए, इसके अलामत यह है कि इसके मद्द मुकाबले इंतहाए गायत बयान करना सही हो, जैसे सिरतु मिन अलबसरती लिलकूफा, यानी इब्तिदाइयत के लिए आता है और इसका मतलब है यहाँ से वहाँ गया, से के माने में आता है। बसा अवकात ये वजाहत और इजहार के लिए आता है, यानी जो बात गैर वाज़ेह और मख्फी होती है इसको खोल कर बयान करने के लिए आती है, जो जो बात छुपी हुई। इसके अलामत ये हो कि मीन की जगह अल्लदी को रखना सही हो, जैसे फ़श्तन बुज़िज़ मिन अलऔथान यानी फ़श्तन बुज़िज़ अल्लदी हुवल अऔथान, अल्लदी को रख सकते हैं उसकी जगह पर। कभी यह तबईद के लिए बताती है, मीन तबईदिया के लिए आता है, यानी कुल शई का बाद हिस्सा, यानी कुल शई का बाद हिस्सा के बारे में बताती है, और इस वक्त इसकी अलामत ये होती है कि इसकी जगह लफ्ज़ बाज़ को रखना दुरुस्त हो, जैसे अख़ज़्तु मिनद दराहिमी यानी बाद दराहिम, यानी अख़ज़्तु बाद दराहिमी, इसको बोलते हैं मिन तबईदी। और कभी यह ज़ायदा भी होती है, तब इसकी अलामत ये होती है कि इसके हज़्फ़ करने से कलाम का मायने में कोई ख़राबी पैदा ना हो, जैसे मा जानी मिन अहदिन यानी मा जानी अहदुन, कोई नहीं आया मेरे पास, ये मिन जो है जायदा है। कलाम मूजब में मिन जायदा नहीं होता, जबकि कलाम नफ़ी नहीं या इस्तफ़हाम में जायदा होता हो जाता है, मुस्बत में नहीं होता, मूजब या मुस्बत में। यह क़ानून कूफियों के मसले के ख़िलाफ़ है, क्योंकि कूफियों के कौल क़द काना मिन मतरिन में मिन जायदा, तो उन्होंने कहा कि भाई मिन जायदा बोलते हैं, लेकिन ये सही नहीं है, ये मिन तबईती है और कलाम भी मूजब है। तो इसका जवाब यह है कि इसमें तावील की गई है, कहा गया कि तावील यह है कि इस जगह में तबईत के लिए है, यानी खतकाना बाद मतरिन ने थोड़ी बारिश हुई, थोड़ी बारिश हो। तो मिन के चार अकसाम याद रखिए, मिन के चार अकसाम हैं, एक है इब्तदाइया, तभी बयानिया और तबईतिया, और चौथा है मिन जायदा, चौथा है मिन जायदा। व इला वहिया ले इंतहाइल गायती, फिर इला के बारे में बात करें, वह इला वहिया ले इंतहाइल गायती कमा मर्रा, और दूसरा इला है ये इंतहाए गायत के, इला
कोई चीज पहुंचाने की तरफ, कम हमारा वो भी माना मा कलीलन का कौली ताला, और उसका माना कलीलन भी होता कभी कभार, वो भी माना मा कलीलन यानी मा के माने में भी आता है। फ़क्सिल वुजूहकुम अयदीयकुम इला अल-मराफ़िक़ वहत्ता वहिय मिस्लु इला, और इला के माने कभी कभार मा के भी होते हैं यानी साथ, क्योंकि अल्लाह ताला ने कहा मैं होता है लेकिन बहुत कम जगह के फरमाने बारे ताला फ़क्सिल वुजूहकुम अयदीयकुम इला अल-मराफ़िक़ यानी कोनियों तक धो, यानी कोनियों को मिला कर धो, कोनियों को मिला कर धो। तो आप बोलेंगे नहीं कोनियों तक यानी यहीं तक धोएंगे, नहीं कोलियों के समेत धोना है। और तीसरा हत्ता है, ये इलाके मिसल है जैसे निमतुल बारी हत्ता हत्ता सबाहा हत्ता इला वही मिसलु इला नहु निमतुल बारी हत्ता हत्ता सबाहा वो बिमाना मा कथीरन नहु। और ये हत्ता जो है इलाके बरक्स मा के माने में ज़्यादा आता है, खदीमल हाज हत्तल मुशात हाज आगे हत्ता के पैदल चलने में वाले मुशात यानी पैदल चलने वाले हत्तल आता है, जैसे खदीम हाज हुज्जाज हत्तल मुशात। और ये नहीं दाखिल होता मगर इसमें ज़ाहिर पर ही, मला तदखुल इल्ला अला ज़ाहिरी फला युखाल हत्ता हु, ये नहीं कहेंगे हत्ता हु, ये दमीर पे दाखिल नहीं करेंगे हत्ता को, मगर इसमें ज़ाहिर पर ही बस हत्ता हूँ नहीं कहा गया बखलाफ मुबर्रत के और शायर के इस कौल ने, फला वल्लाह ला यबका उनासुन कोई नहीं बचा अल्लाह की कसम फतन जवान हत्ता का यबना अबी यबना अबा कोई नहीं बचेगा फतन जवान लड़का जवान हत्ता का हत्ता के आप भी ए इब्ने अबी इब्ने अबा अबने अबा ज़ियादिन ए इब्ने अबी ज़ियाद आप भी मर जाएंगे, ये शाज है हत्ता का ये शाज है। और चौथा फ़ी है, फ़ी फ़ी का माना ज़र्फ़ियत के आता है, फ़ी हत्ता का इब्ने अबी ज़ियादिन शाज़ुन व फ़ी वही अल ज़र्फ़ियत नहु ज़ैदुन फ़िद्दारी ज़ैद घर में है, फ़ी ज़र्फ़ियत जगह बताता है। वलमा फ़िल फ़िल कूज़ी माँ कूज़े में है, वो भी माना अला कलीलन। और फ़ी जो है अला के मान में भी आता है, बहुत कम आता है, जैसे अल्लाह ताला का फरमान वाला उसल्लिबन्नकुम फ़ी जुज़ूइ नखल, मैं आपको सूली पर लटकाऊँगा कहाँ पे उसमें नखल के जो है उस पर ट्रंक्स पे टहनियों पर, तो उसके अंदर नहीं उसके ऊपर, लेकिन फ़ी भी अला के मान में आ सकता है। तशरीह इला हरफ ज़्यादा में से दूसरा हरफ इला है, ये दो मानों के लिए आता है, तो मीन के चार अकसाम हो गए और इला के दो है, एक तो इंतहाई गायत के लिए ये माना फासला और मसाफत का इख्तिताम बतलाने के लिए, जैसा कि पीछे इसका मिसाल सिरतु मिनल बसरती इलल कूफा गुजर चुकी है, यहाँ इला से इंतहाई मसाफत का मकाम यानी कूफा बतलाया जा रहा है। इला एक माना है गायत का माना है, दूसरा मा के माने में साथ, और ये लेकिन कम आता है बहुत, जैसे अल्लाह ताला ने कहा फ़क्सिल वुजूहकुम अयदीयकुम इला अल-मराफ़िक़ यानी फ़क्सिल वुजूहकुम अयदीयकुम मा अल-मराफ़िक़, तो अपने चेहरों और हाथों को धो कोनियों के समेत। हत्ता हरूफ़ ज़्यादा में से तीसरा हर्फ है हत्ता, तो मिन हो गया इला हो गया, मिन चार किस्म के हैं इला दो किस्म के हैं, हत्ता भी इला की तरह है लेकिन ये ज़्यादा मा के माने में ज़्यादा आता है, यानी जो माना हरूफ़ ज़्यादा में से तीसरा हरूफ हत्ता है और ये इलाही के मिसल है इलाही की तरह है, यानी जो माना इला देता है वही इसका होता है, जैसे निमतुल बारिहा हत्ता सबाहा या सिबाहा लेकिन सबाहा होना, यानी मैं गुज़िश्ता रात सोया सुबह तक। दूसरा ये माँ के माने में बकसरत आता है, जैसे खदीम अल-हाजू हत्ता अल-मुशात हाजी आ गए माँ पैदल चलने वालों के साथ आए, यानी पैदल चलने वाले भी आ गए। और ये सिर्फ इस मज़ाहिर पर ही दाखिल होता है मुबर्रत के मौक़िफ़ और शायर के शेर के खिलाफ, फला वल्लाह ला यबक़ा उनासुन फ़तन हत्ता का यबना अभी ज़ियादे, बस नहीं अल्लाह के लोग अल्लाह की कसम लोग बाकी नहीं रहेंगे जवानी के हालत में, यहाँ तक कि ए इब्ने अबी ज़ियाद तू भी ये कायदा के खिलाफ है, क्योंकि हत्ता दमीर पर दाखिल है, तो हत्ता दमीर के साथ मत लाइए। फ़ी हरफ़ ज़्यादा में से चौथा हर्फ फ़ी है, यह ज़र्फ़ियत के लिए आता है, जैसे ज़ैदुन फ़िद्दारी ज़ैद घर में है, और अल-माउ फ़िल कूज़ी पानी प्याले में है,
और ये आला के माने में भी आता है लेकिन बहुत कम, जैसे वलौसल्लिबन्नकुम फी जुज़ुइ नख्ल, यानी वलौसल्लिबन्नकुम आला जुसिन, और मैं तुझे को जरूर बजरूर सूली दूंगा खजूर के तने पर, तने पर, तो फी जो है आला के माने में भी आ सकता है। फिर बा, वलबाहू वही लिल्साक, और पांचवा है बा और इल्साक के लिए आता है, जोड़ने के लिए आता है। मररतु बिज़ैदिन ऐ है मरर तू, यानी मेरा गुजर इस जगह से मिला जहाँ से जैद करीब था, यानी अल्तसिकु मुरूरी बिमौदिइन यक़रब मिन्हु ज़ैदुन। तो एक माना है इल्साक के लिए, यानी ऐसी जगह से मैं गुजरा जहाँ पे जैद था, यानी उस जगह से करीब चिपकना, इल्साक अल्सक अल्सक उल्साक, चिपकना उस जगह से चिपकना, ये एक माना है बा का। और दूसरा है वलिल इस्तेआनती, और ये इस्तेआनत के लिए आता है, मदद मांगने के लिए बया। कतबतु बिल कलमी, यानी मैंने लिखा कलम की से। और कभी ये होता है तालील के लिए आता है, वक़द यकूनु बिदल तालील का कौली ताला इन्नकुम ज़लमतुम अनफुसकुम बित्तिखाज़िकुम अल-अज्ला, जैसे अल्लाह ताला ने अपने आप में जुल्म किया तुम लोगों ने बेशक बित्तिखाज़, किस वजह से, इल्लत बताने के लिए, वजह बताने के लिए, ताकि तुमने, क्योंकि तुमने दिया अदल को अपना माबूद बना लिया। और मुसाहिबत के लिए, वलिल मुसाहिबती का खरज ज़ैदुन बिआशीरती ही के लिए आता है, जैसे खरज ज़ैदुन बिआशीरती ही, जैद अपने अहलिया के साथ निकला। वलिल मुकाबलती, और एक माना आता है कभी मुकाबले के लिए आता है, जैसे बिअतु हाज़ा बिज़ा का, ये चीज़ के बदले वो चीज़ लिया मैंने, मैंने ये चीज़ बेचा उससे। वलिल तादियती, और तादिया के लिए भी आता है, जैसे ज़हबतु बी ज़ैदिन, मैं गया जैद के साथ, यानी जो फ़ेल लाजिम है यानी मफ़ूल भी नहीं लेता है उसको हम मुतअद्दी बनाएंगे। वले ज़र्फ़ियती, और ज़र्फ़ियत के लिए भी आते हैं, जलस्तु बिल मस्जिदी, जलस्तु बिल मस्जिद, मैं मस्जिद में बैठा। और ज़ायदा भी होता है क़ियासी, क़ियासन, और बा ज़ायदा होता है नफ़ी के खबर, उसको क़ियास करते हो, जैसे मा ज़ैदुन बिक़ाइमिन, खबर नफ़ी नहु मा ज़ैदुन बिक़ाइमिन, व फिल इस्तेफ़ाम नहु हल ज़ैदुन बिक़ाइमिन, या हल सवाल में भी ज़ायदा कर सकते हैं। और मरफू में व समान फिल मरफू नहु बिहस्बिका ज़ैदुन, समान यानी बिहस्बिका ज़ैदुन, ज़ैद तुम्हारे लिए काफ़ी है, यानी हस्बुका ज़ैदुन। और कफ़ा बिल्लाही शहीदा, ये भी ज़ायदा है, यानी आई कफ़ अल्लाहु शहीदा। और मनसूब में जैसे अलका यदहु, अलका बी यदि ही, ये मनसूब में भी बी यदि ही ज़्यादा है। तो इतने सारे उसमें बताए ना, एक है इल्साक के लिए, एक है इस्तेआना के लिए मदद के लिए, यानी कोई चीज़ से कोई चीज़ मदद, एक है तादिया के लिए, एक है तालील के लिए, एक है तादिया, तादिया हो गया ना, तालील तादिया, और फिर एक ज़्यादा है बा ज़्यादा है जो सवालों में इस्तेमाल होता है। ठीक है, तशरीह बा, हरूफ इजारा में से पांचवा हरूफ बा है, ये मुतअद्दिद माने के लिए इस्तेमाल होता है, एक है इल्साक के लिए, बराबर है कि वो इल्साक हकीकन हो, जैसे अमसकतु बी ज़ैदिन, मैंने जैद को रोक लिया, अमसकतु यानी पकड़ लिया उसको, या मजाजन हो, जैसे मररतु बी ज़ैदिन, मैं गुजरा जैद के पास से, यानी इल्तसका मुरूरी बिमौदिइन यक़रुबु मिन्हु ज़ैदुन, मेरा गुजर ऐसी जगह से मिला जहाँ से जैद करीब था, तो बी का माना आता है। फिर इस्तेआनत के लिए, यानी किसी की मदद हासिल करने के लिए, जैसे कतबतु बिल कलमी, तो दूसरा, पहला इल्साक है, इल्साक यानी चिपकना, तो ऐसी जगह से चिपक गुजरना जहाँ से जैद था। और एक है इस्तेआना मदद के लिए, कलम की मदद से लिखा, मैंने लिखा कलम की मदद से। फिर तालील के लिए, यानी वजह बताने के लिए, से इन्नकुम ज़लम तो अनफुसकुम बित्तिखाज़िकुम अल-अज्ला, तालील के लिए है, बेशक तुमने अपने जानों पर जुल्म किया बवजह तुम्हारे, बवजह तुम्हारे पकड़ने छोड़ने को। फिर मुसाबिह मुसाहिबत, यानी साथ के माने में आता है, कोई चीज़ साथ चल रही, खराज ज़ैदुन बे आशीरते, जैद निकला अपने खानदान, अशीरा खानदान के साथ। मुकाबला के लिए, यानी एक चीज़ के बदले दूसरी चीज़, साथ नहीं है ये, उसके ऑपोजिट है, अक्स है, यानी एक चीज़ को दूसरी चीज़ के बदले में बताने के लिए, जैसे बेअतु हाज़ा बिदा का, मैंने इसको इसके बदले में बेचा। और मुकाबला से मुराद भी ये है अपने मजदूर को दूसरी चीज़ के मुकाबले में फ़ायदा देना, जैसे उदखुलुल जन्नत बिमा कुंतुम तामलून, तुम जन्नत में दाखिल हो जाओ इस चीज़ के मुकाबले में जो तुम अमल करते थे, यानी उस अमल अब देंगे जन्नत में दाखिल होंगे।
नेमालिक नहवी कहते हैं ये तो ये के जो बा ये माने देती है वही बा समन और आउद पर दाखिल होती है, और इसे बाए बदल और बाए आउद भी कहते हैं, बाए बदल भी कहते हैं, यानी एक चीज़ के मुकाबले में दूसरी चीज़ खरीदने फरोख्त में इस्तेमाल होती है। ये तादिया के लिए यानी मुतादी बनाने के लिए, जहद तो भी जईदिन मैं जैद को लेकर चला, ज़र्फ़ियत के लिए यानी जगह व मकाम बतलाने के लिए जैसे जलस तो बिल मस्जिदी, ज़र्फ़ियत के लिए। तो सात मानों में बा आता है, सात आठ आठ में आता है, बा जायदा भी है। बा चार मकाम पर जायद होती है, नफी की खबर में जैसे मा जैदुन क़ियासियन है, यानी आप भी बना सकते हैं ये क़ियासी है, जैसे मा जैदुन बी क़ाइमिन यानी मा जैदुन क़ाइमुन, बी लगा सकते हैं मा, इसको मा हिजाजिया बोलते हैं ना, मा मुशाबे भी ले सकते। इस्तेफ़ाम में जैसे हल जैदुन बी क़ाइमिन यानी हल जैदुन क़ाइमुन। मरफू में समान जैसे बी हस्बिका जैदुन यानी हस्बुका जैदुन, बी लगा सकते हैं समान यानी आप अपना नहीं बना सकते, हस्बुन और हस्बी अल्लाह उसमें इस्तेमाल कर सकते, और मंसूब में जैसे अलका के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं, ये भी समान है, अलका यदहू यानी बी यदि ही भी इस्तेमाल कर सकते हैं इंशाल्लाह। और कितने हैं, लाम है, रुब्बा है, हम्म, बहुत है ना, हो फिर 17 के पूरे एक साथ ला लिया मैं, 15वां 16वां, इंशाल्लाह अगली क्लास में ही करेंगे इंशाल्लाह ताला। तो बाकी इतने सारे हो गए, फतवा यहाँ से हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह अगली क्लास में। जज़ाकअल्लाहु खैरन, बारकअल्लाहु फ़ीकुम, सुभानकअल्लाहुम्मा वबिहमदिक, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तग़फिरुका वअतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम।